दिस बाइक इज रियली क्विक मैन। मतलब मैं सोच रहा हूँ यार 1000 सीसी का बाइक कैसे भागता होगा। बट यार 1000 सीसी का यार सपना नहीं है। आई थिंक ZX6R इज़ इनफ फॉर मी। मतलब मुझे ऐसे लगता है कि 600 सीसी का बाइक इनफ है, बट 600 सीसी में सिर्फ एक ZX6R आती है। और मैंने अभी एक प्राइस चेक किया था कि इट्स 11 लाख रुपीज़। मतलब सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जैसे कि लास्ट वीडियो आपने देखा रहेगा तो उसमें मैं बताया था कि आज लगभग 1.5 महीने के बाद मैं बाइक चला रहा हूँ। तो यार अभी यार मैंने सोचा कि और एक वीडियो क्यों ना बनाया जाए, क्योंकि यार काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट है कि यू नो। और यार पैर भी यार अभी काफ़ी ज़्यादा ठीक है। तो यार अभी राइड्स वीडियो आएंगे, 3-4 पुराने वीडियोस हैं वो मैं पहले अपलोड करूँगा। उसके बाद अगर कोई राइड का प्लान बनता है तो वो सब राइड के वीडियो से आएंगे। लेट्स सी। तो अभी यार यहाँ से निकलते काफ़ी, अभी यार अभी जस्ट 8 बज रहे, बट गर्मी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। प्लीज सर आई वांट टू रीच 1 मिलियन। तो अभी निकलते यहाँ से फटाफट। मतलब यार काफ़ी दिनों बाद बाइक चला रहा हूँ। और यार हाईवे पे हूँ, ओवर स्पीडिंग नहीं कर रहा हूँ। हाईवे पे सभी की इतनी स्पीड होती है, मेरी थोड़ी सी लिटिल बिट ज़्यादा है। हाँ, क्योंकि यार मज़ा तो यार बहुत आ रहा है। यार कब से यार इतने दिन मैं यार बेड पे सिर्फ लेटा था और ऑफिस आना जाना, और वही ऑफिस जाके आया तो यार पैर सूज जाने का, फिर वो पेन किलर लो, गोलियां लो, यू नो। मतलब एक हफ्ता में पूरा दिन, मतलब एक हफ्ता पूरा बेड पे ही था। एंड देन अभी तो यार जैसे यार मौका मिले तो यार चौका मार लो यार, नहीं तो यार ये दिन वहाँ रिटर्न नहीं मिलते। सो मैं यहाँ से टर्न नहीं मारूंगा, आगे से एक यू टर्न मार के आऊँगा, बिकॉज ऐसे ही मतलब मैं यहाँ से जा सकता हूँ पर मैं थोड़ा घूम के आऊँगा। यू नो व्हाई? कमेंट डाउन बिलो। फिर आप लोग यार इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो मुझे, वहाँ पे मैं काफ़ी बढ़िया पोस्ट डालते रहता हूँ। सो फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, लिंक अभी यहाँ पे स्क्रीन पे आता होगा। एंड मेरा यार यूट्यूब शॉर्ट चैनल है, सेकंड चैनल, उसको भी यार सपोर्ट करो। उस पर भी मैं शॉर्ट कंटेंट अपलोड करते रहता हूँ, तो उसको भी चेकआउट करो। और मेरा यार फेसबुक पेज था जिसमें लगभग अभी 6K फॉलोअर्स होने वाले थे, बट द प्रॉब्लम इज़ कि यार मैं उसे यार लॉगिन नहीं कर पा रहा हूँ और उस अकाउंट को मैं रिकवर भी नहीं कर पा रहा हूँ, जस्ट बिकॉज ऑफ दैट 2 फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऐप। मतलब इतना घटिया सिक्योरिटी है ना हो
2 फैक्टर ऑथेंटिकेशन कि मेरा ही प्रोफाइल में, मेरे ही फ़ोन में, मेरे ही ईमेल आईडी, मेरे ही कॉन्टैक्ट डिटेल से नहीं लॉगिन कर पा रहा हूँ। मतलब व्हाट द फक ब्रो, मतलब सब डिटेल्स तो मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, बट फिर भी ये लोग फेसबुक मुझे मेरा अकाउंट लॉगिन करने नहीं दे रहा है, जिसमें मेरे लगभग अभी 6K फॉलोअर्स होने वाले। मतलब शिट। थोड़ा सा यार ये मास्क नीचे उतर रहा है, इसको थोड़ा सा एडजस्ट करता हूँ। तो अभी यार इसके अंदर फ्यूल भरेंगे और देखता हूँ यार, अभी इसको यार वॉश करवाने का है, तो अभी वॉश करवाऊँ या बाद में वो देखना पड़ेगा। यार मज़ा तो काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। तो अभी यार घर पे चलेंगे, यहाँ से यार फ्यूल भी भरवाऊंगा इसके अंदर, क्योंकि फ्यूल काफ़ी कम है, काफ़ी कम नहीं है, मतलब दो बार श्योर है, बट फिर भी यार थोड़ा सा डलवा देता हूँ, क्योंकि इसका जो फ्यूल पंप है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर आ चुका है, और फ्यूल पंप कभी भी ड्राई नहीं रहना चाहिए, ये बात हमेशा ध्यान रखो। फिर अगर वो ड्राई रहेगा तो उसके अंदर के वायर और जो और भी कोई कंपोनेंट्स होते हैं उसके मेटल के, उसको यार रस्ट पकड़ना चालू होता है, और जिससे फ्यूल पंप अच्छे से वर्क नहीं करता। तो हमेशा यार इनफ, मतलब ज़्यादा भी नहीं बट कम भी नहीं, यू नो, मतलब यार एक इनफ फ्यूल होना चाहिए। और आई थिंक 3 बार्स इज़ इनफ, मतलब एटलीस्ट 3 बार्स तो होने ही चाहिए बाइक में पेट्रोल एज ए रिजर्व, मतलब रिजर्व नहीं बोल सकते, और काफ़ी देर के लिए अगर मैं खड़ा कर रहा हूँ बाइक को, तो उसके अंदर यार 3 बार्स कम से कम होने ही चाहिए एटलीस्ट, ये मेरा मानना है। ज़्यादा नहीं भराएंगे, पावर है ना। हाँ, A few inches later. और ये यार सिग्नल। हाँ, कभी जाके यार बाइक को यार वॉश करवाना है, काफ़ी ज़्यादा गंदी है, मतलब 1.5 मंथ से यार इसको यार कुछ भी नहीं किया। अभी निकलते टाइम खाली यार एक कपड़ा मारा था, तो 1.5 महीना क्या, उसके पहले भी नहीं वॉश करवाया था मैंने। उस दिन राइड पे गया था तब सिर्फ आई डोंट नो मैन, नाउ आई एम गोइंग टू लॉन्च दिस थिंग। मतलब यार अचानक से लेफ्ट मार रहा है। दिस बाइक इज रियली क्विक मैन। मतलब मैं सोच रहा हूँ यार 1000 सीसी का बाइक कैसे भागता होगा। बट यार 1000 सीसी का यार सपना नहीं है। आई थिंक ZX6R इज इनफ फॉर मी। मतलब मुझे ऐसे लगता है कि 600 सीसी का बाइक इनफ है, बट 600 सीसी में सिर्फ एक ZX6R आती है
जो कि डिसकंटिन्यू हो गई है। और यार यूज्ड सेकेंड हैंड बाइक लेके मतलब नहीं है, क्योंकि वो 2018 की मिलती है। और मैंने अभी एक प्राइस चेक किया था कि इट्स 11 लाख रुपीज़, मतलब सीरियसली 12 लाख की वो बाइक आने की, और लोग उसको यार 11 लाख मतलब 11 लाख में बेच रहे हैं, और इतनी मेरी औकात नहीं है। सो आई एम हैप्पी नाउ, आई एम हैप्पी विद दिस बाइक। इन फ्यूचर लेट्स सी किसने देखा है, नहीं तो यार R3 लेंगे। मतलब मैं कुछ कमिटमेंट नहीं दे रहा कि ये बाइक लेना है वो बाइक लेना है, बट आई एम हैप्पी विद दिस माई बेबी R15। इन केस अगर चांस मिलता है मुझे कोई बाइक अपग्रेड करने का अच्छा, सो ज़रूर करेंगे, बट फ़िलहाल कोई प्लान नहीं है। सो आई होप यू गाइस एंजॉय दिस वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। 27 किलोमीटर की ये राइड थी, और मुझे तो यार काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया है। मतलब वो 1 महीने की पूरी थकान आज निकल गई है एक दिन में। सो इस वीडियो को यही एंड करते। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। ऑलवेज राइड सेफ, वेयर योर हेलमेट, एंड पीस। Oh shit. What the fuck, dude?